सुपर अप टू डेट चैनल में सभी का स्वागत है। अभी देखिए बीपीएससी एलडीसी का एक नया नोटिस जारी हो गया है। ये टाइपिंग संबंधित एग्ज़ाम जो होना है, कहाँ होना है, तो ये दिया हुआ ललित नारायण मिश्रा इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड सोशल चेंज, नेहरू पथ, पटना। जो निम्न वर्गीय लिपिक का परीक्षा होना था, टाइपिंग टेस्ट, उसमें भी विद्यार्थियों का रोल नंबर अंकित किया हुआ है। और नीचे देखते हैं कि इसका टाइम भी दिया हुआ है। ठीक है, हॉल में प्रवेश कितने बजे करना है। और 3 नंबर पॉइंट में देखिए जो विशेष जो है पॉइंट बात लिखी हुई है, टाइपिंग टेस्ट देते वक्त क्या क्या करना है, क्या क्या आपका रहेगा। 4 नंबर भी और 5 नंबर भी आपका रेमिंगटन गेल में टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। और सुपर अप टू डेट चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अंत तक देखें। और बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस है, बच्चों को शेयर करें। सभी